ये फोटो अच्छी तरह दर्शाता है कि भेड़ियों का माइंडसेट कितना अलग होता है। इस फोटो में जो सबसे आगे भेड़िए हैं वो कमजोर, उम्र में काफी ज्यादा और काफी एक्सपीरियंस भेड़िए हैं जो सभी को अच्छी जगह ले जाने का काम कर रहे हैं। उनके पीछे जो ये 5 भेड़िए हैं वो इस ग्रुप के सबसे ताकतवर जवान भेड़िए हैं जो किसी भी अटैक का सामना करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जैसा कि हर जानवर के लिए उनके बच्चे हमेशा सुरक्षित रहने चाहिए, इसीलिए बीच में जो आपको बहुत सारे भेड़िए दिख रहे हैं वो छोटे बच्चे हैं जो अपनी माँ के साथ चल रहे हैं। इन पर कोई हमला ना हो इसलिए आगे के साथ उनके पीछे भी 5 भेड़िए हैं जो इस ग्रुप के सबसे ताकतवर फुर्तीले जवान भेड़िए हैं। और सबसे लास्ट में जो आपको ये अकेला भेड़िया दिख रहा है ना, वो ही इस पूरे ग्रुप का लीडर है जो कि पीछे अकेले इन सब पर नजर रख रहा है।